ये वंदे भारत होगी ना ना। नहीं नहीं, ये अलग से। ब्रिटिश काल के दौरान ये प्रवास एक नए अध्याय में बदला। कोलकाता, बंबई, मद्रास 1857 के बाद और प्रथम विश्व युद्ध तक कोलकाता में मारवाड़ी समाज ने पाट, कपास और अन्य उद्योगों में अपनी निर्णायक भूमिका स्थापित की। फिर पूर्वी भारत, बिहार, यहाँ भी इस समाज ने अपने पांव जमाए और फिर पूरे भारत में ये समाज न केवल